वेलकम बैक डियर स्टूडेंट। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी स्टूडेंट अपना तारुफ करवाएं। मेरा नाम मरियम मकबूल है और मैं एमएस ऑफिस का कोर्स कर रही हूँ और आज मेरा होमवर्क का टेस्ट है। जी पहला होमवर्क का टेस्ट है। जी मरियम आपसे एक सवाल भी किया जाएगा, हार्डवेयर्स किससे कहते हैं? सीपीयू में लगी हुई एक्सेसरीज को हार्डवेयर कहते हैं और इसे छुआ भी जा सकता है। जी वेरी गुड। आप टाइपिंग करना स्टार्ट करें। फोर्टी। जी आपका 50 से कम और 40 है, तो इस हिसाब से आपके 25 में से 15 नंबर